और ये देखिए ये समरसेबल जो मोटर जो है 3 HP का मोटर है। इसमें डबल बैस दिए हैं और टर्लिंग है 16 करके। और स्टार्टिंग में इसका डबल 24 नंबर लगेगा, 68 स्टर्लिंग। कॉइल देखिए उखड़मा में हम बनाते हैं। वीडियो में अगर जानकारी चाहिए तो जानकारी मिल जाएगा।